हेलो वीवर्स, मैं डॉक्टर रचना, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज मैं आप लोगों को होम्योपैथी में ग्लोबल्स बताऊंगी बच्चों के लिए, जिन्हें कुछ ठंडा खाते से ही सर्दी ज़ुकाम हो जाता है। उनके ग्लोबल्स बताऊंगी। आप इन्हें ईजिली यूज़ कर सकते हैं बिना साइड इफ़ेक्ट के। ये ग्लोबल्स आपको जो बच्चे 6 साल से छोटे हैं उनमें यूज़ करना है। डॉक्टर विलियम शॉबे मैन्युफैक्चरिंग मेडिसिन है। अल्फ़ा कॉफ फर्स्ट मेडिसिन है, सेकेंड टूसी काइंड और थर्ड नीसी काइंड मेडिसिन है। ये आप तीनों मेडिसिन है, इन तीनों में से जो भी आपको इजीली मिल जाए आप इन उसमें से एक मेडिसिन यूज़ करके आपको 3 टाइम ग्लोबल्स देने हैं। जो उसमें छोटी छोटी गोलियां हैं वो 6 गोली सुबह, दोपहर और रात में देनी है। जब भी ये मेडिसिन आप देंगे तो आपको कोई खट्टी चीज़ या ठंडी चीज़ बच्चे को नहीं खिलाना है। ये ग्लोबल्स आपको 15 दिन 2 हफ्ते के लिए देना है। जब बच्चे को ये कंप्लेन रिड्यूस्ड हो जाए तो आप इसे स्टॉप कर सकते हैं, कैरी कर सकते हैं। ये बहुत बेनिफिशियल है। आप अगर दोबारा से भी अगर बच्चे को ये कंप्लेन होती है तो आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हैं। ये होम्योपैथिक के कॉमन ग्लोबल्स हैं जो स्पेशली बच्चों के लिए बनाए गए हैं। ये किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर में अवेलेबल है। आप परचेज़ करके अपने बच्चों को ये मेडिसिन दे सकते हैं और कैरी कर सकते हैं। मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में पोटेंशियल बच्चों की मेडिसिन बताई थी, पोटेंशियल डोज बताई थी कोल्ड कफ के लिए। तो अगर उनमें से आप कोई एक मेडिसिन चूज़ नहीं कर पा रहे हैं अपने बच्चों के लिए क्योंकि वो मटेरिया मेडिका बेस्ड हैं, तो आप इनमें से कोई एक ग्लोबल्स यूज़ करके आप अपने बच्चे को खिला सकते हैं। इनका कोई नुकसान नहीं है। अगर आप कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।